Hello students, welcome to the biology class of StudyGist. Today our topic of discussion is health and disease that in many class I have taught you. This is the sixth part of it. So in this class we will be discussing about the last three diseases in your syllabus, that is regarding the typhoid, what is diarrhea and peptic ulcer. These are the three diseases of which firstly we are going to know about the what is the disease about, what happens during this disease. Now after that we will learn about this disease, that what are the symptoms that what are the symptoms which are visible, and then how to prevent it, how to control it, is there any medicine, any vaccine, any antibiotic specific regarding that we are going to talk about. And after that, in this way the chapter will be completed, and once the chapter is completed then we will start to discuss about some MCQs. I have jot down many MCQs from this chapter, so we will be discussing one by one. Okay, so this is the concluding part of this chapter 2, and also the question answer part 1. Okay, but before we start, I want to remind you about our social media platforms, like our YouTube channel StudyGist Academy. Do subscribe our channel, like our Facebook page, join our Telegram channel, as a link is provided here, and the name of the channel StudyGist School 7 to 10. This one is the name of our channel. It looks like this. Then follow us on Instagram. You can also join us through WhatsApp community, as the number is provided here. Note the number and join now. And for more updates, do visit our website www.studygist.in. Now in Google Play Store, our free app of StudyGist is available. It looks like this somewhere. This is a very user-friendly app, and through this app our live classes are being conducted. Apart from the live classes, the recorded classes of each and every subject, these are also available, and here you will also get the important notes as well as study materials of each and every subject individually. So without any further delay, download the app and install it now. Now this is how our YouTube channel looks like. So after subscribing our channel, that definitely you are going to do. After that, don't forget to hit the bell icon, so that you will be getting the instant notification whenever any new videos will be uploaded in our channel. Now this is how our Facebook page looks like. So like us on Facebook too for being united with us continuously. So after that, all the information as I have given. So let's get started, moving on to our discussion. So our first disease, today's first disease is about the typhoid. This is a very well known disease. हम लोग सब इसको बोलते हैं कि ये typhoid fever, typhoid हुआ है, इसको typhoid हुआ है. But many of you may not have the idea what is the typhoid and what type of disease it, what happens during it. We only know that it's a kind of a disease in which the person who are suffering from it, उन लोगों को बहुत ज़्यादा fever होता है. That we know, right? So we are going to talk about in detail about the disease. This is the most common communicable disease in India. ये बहुत सारे मतलब सबसे ज़्यादा अगर हम देखें तो हमारे देश में सबसे ज़्यादा ये टाइफॉइड जो है वो फेमस तो नहीं कह सकते, लेकिन सबसे ज़्यादा कॉमन है. ओके, कॉमनली सभी को, हर एक घर में हम लोग देखेंगे. इफ़ वी डू अ सर्वे, वी विल सी कि नीचे एवरी हाउस देर इज सम पर्सन, देर इज़ अ पर्सन who is suffering, who has suffered from this particular disease of typhoid. Typhoid fever is common in humans of 1 to 15 years age group. तो 1 से लेके 15 year age group तक persons को बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन ऐसा कहीं पर नहीं लिखा है, या फिर no one is, I am also not saying, and nowhere it is written confidently that above 15 years the people, the person cannot suffer from this disease. It's not like that. लेकिन if we take the survey, we will see कि ज़्यादा से ज़्यादा जो typhoid के patients होते हैं उनका age जो है वो 1 से लेके 15 years तक रहता है. Okay? Now every year 2.5 million persons suffer from typhoid. हर एक साल almost 2.5 millions
पर्सन जो है वो इस टाइफॉइड से सफ़र करते हैं. टाइफॉइड इज कॉज्ड बाय अ रॉड शेप्ड बैक्टीरियम एंड विच इज मोटाइल बाय नेचर एंड द नेम ऑफ दैट बैक्टीरियम इज द साल्मोनेला टाइफी. इट्स अ साइंटिफिक नेम. सो वेन एवर यू विल राइट इन द एग्जाम यू मस्ट हैव टू अंडरलाइन इट, अदरवाइज इट डजेंट मीन एनीथिंग एंड डजेंट मीन एनीथिंग. सो डेफिनेटली यू विल नॉट बी गेटिंग एनी मार्क्स इफ यू आर नॉट गिविंग द अंडरलाइन, इफ यू आर नॉट अंडरलाइनिंग इट. ओके, सो दैट्स अनदर थिंग. इट इज अ रॉड शेप्ड बैक्टीरिया. बैक्टीरिया यहाँ पर आप लोग देख रहे हो, दिस इज द साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरियम, दिस वन. तो ये एक शेप जो है इसका रॉड शेप बैक्टीरिया है, क्योंकि बैक्टीरिया इसका बहुत सारे शेप्स होते हैं. बैक्टीरिया का भी ऐसे कॉमा शेप का भी हो सकता है, लाइक बैक्टीरिया कैन बी कॉकस मीन्स राउंड बैक्टीरिया, राउंड काइंड ऑफ बैक्टीरिया में ऑल्सो बी देयर. ओके, सो ये जो है ये एक रॉड शेप्ड बैक्टीरिया है एंड मोटाइल. मोटाइल मीन्स मूवेबल. मूवेबल क्यों है, देखो ये दीज पार्ट्स हेल्प देम टू मूव. कैन यू सी दिस पार्ट्स, ये जो पार्ट्स है ये मूव करने में हेल्प करता है इसको. क्लियर. नाउ विच इज वेरी कॉमनली फाउंड वेयर इन द इंटेस्टाइन जोन ऑफ द ह्यूमन बींग्स. ह्यूमन का जो इंटेस्टाइन्स होता है, लार्ज इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन, बोथ द इंटेस्टाइन्स, दिस पर्टिकुलर बैक्टीरिया इज विजिबल. ह्यूमन इन्फेक्शन इज डायरेक्ट. इन्फेक्शन टेक्स प्लेस बाय ओरल रूट थ्रू इंजेशन ऑफ फूड, मिल्क और वाटर विच इज कॉन्टामिनेटेड बाई द कॉन्टैक्ट विद फीकल मैटर ऑफ द टाइफॉइड पेशेंट. मतलब कॉन्टामिनेशन से, फूड कॉन्टामिनेशन, कॉन्टामिनेटेड मिल्क कंजम्पशन और कंजम्पशन ऑफ कॉन्टामिनेटेड वाटर, वहाँ से डायरेक्टली थ्रू ओरल पैसेज जो हम लोग खाते हैं या पीते हैं, इसके थ्रू ये इन्फेक्शन डायरेक्टली फैल जाता है. द बैक्टीरियम इज बैक्टीरिया इज स्प्रेडिंग थ्रू द डायरेक्ट, इट्स कॉजिंग द डायरेक्ट इन्फेक्शन और इट्स कॉजिंग द इन्फेक्शन इन अ डायरेक्ट वे. ओके, द बैक्टीरिया स्प्रेड थ्रू द फीकल मैटर बाय द हाउस फ्लाइज. हाउस फ्लाइज जो होते हैं वो ये टाइफॉइड पेशेंट्स की फीकल मैटर पे जाके बैठते हैं, और उसके बाद जब कोई फ्रेश फूड या फ्रेश ड्रिंक में आके बैठते हैं और वो हम लोग एज आर मील वी आर टेकिंग, देन दीज आर ट्रांसफर्ड इनटू अ हेल्दी पेशेंट, सॉरी हेल्दी पर्सन्स बॉडी, इनसाइड द हेल्दी पर्सन्स बॉडी. नाउ द सिम्टम्स ऑफ टाइफॉइड ऑफन अपियर 10 to 14 days आफ्टर द इन्फेक्शन. दिस इज अ वेरी डेंजरस थिंग, कि ये थोड़ी सी एक डेंजरस सी बात है कि इन्फेक्शन होने के तुरंत ही, तुरंत बाद ही कोई भी कुछ चीज़ के बारे में कि इन्फेक्शन में हुआ है कि नहीं, इन्हें टाइफॉइड है कि नहीं, कुछ पता नहीं चलता है बिफोर 10 days. मिनिमम 10 days इज अ टाइम विच इज टेकन. 10 से 14 दिन के बाद ही पता चलता है कि टाइफॉइड डिजीज हुआ है. ओके, नेक्स्ट. नाउ व्हाट आर द सिम्टम्स. सिम्टम्स ऑफ टाइफॉइड आर द फॉलोइंग, लाइक हेडेक, बहुत सर दर्द होता है. जब फीवर होगा डेफिनेटली हेडेक इज द कॉमन सिम्टम्स, राइट. टाइफॉइड फीवर विच राइजेज मैक्सिमम इन द आफ्टरनून. हाँ, ये जो टाइमिंग्स है ये बहुत सारे डिजीजेज यू हैव रेड ऑल्सो यू विल बी रीडिंग ऑल्सो. सो एक हेडेक जो है, हेडेक एक कॉमन सिम्टम है और फीवर एक कॉमन सिम्टम है बहुत सारे डिजीज का. लेकिन वॉट इज द टाइम ऑफ द फीवर वेयर द मैक्सिमम टेम्परेचर इज सीन, डिपेंडिंग ऑन दैट diseases, the depending on different kinds of this specific symptoms, we can predict this kind of this disease the person maybe is suffering from. Okay, and the temperature increases each day in the first week. फर्स्ट वीक में जब ये पता चल गया कि नहीं, कोई भी इस पर्सन को टाइफॉइड हुआ है, उसका जो पहला वीक है, पहला वीक में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा मतलब जंप करता है, राइज करता ही जाता है. ओके, हाई फीवर इन द सेकेंड वीक. सेकेंड वीक में भी हाई फीवर रहता है एंड फीवर ग्रेजुअली डिक्लाइंस, मीन्स डिक्रीज. डिक्लाइन मीन्स डिक्रीजेस. इट डिक्रीजेज ड्यूरिंग द थर्ड एंड द फोर्थ डे, ये कम होता है. दिस इज द पैटर्न ऑफ द फीवर राइजिंग एंड फॉलिंग एंड बींग मॉडरेट लाइक दैट. ओके, इन नटशेल सिम्टम्स ऑफ टाइफॉइड इंक्लूड्स कंटिन्यूअस फीवर, ऑफन विथ डिसऑर्डर
इन द माइंड, मीन्स इसके साथ साथ जो और भी कुछ सिम्टम्स, ये जो सिम्टम्स मैंने कहा कि फीवर, हेडेक, इसके साथ साथ जो और जो रिलेटेड सिम्टम्स रहता है, दैट इज़ द डिसऑर्डर ऑफ द माइंड, मतलब माइंड भी जो है वो स्टेबल नहीं रहता. एक हेडेक होगा आपको, आप लोग मान लो जब नॉर्मली हम लोग को हेडेक होता है या फिर थोड़ा सा भी टेम्परेचर राइज होता है, मतलब थोड़ा सा स्लाइटली फीवरिश फील होता है, तब जो है हम लोग का दिमाग काम करना बंद कर देता है, राइट? सो दिस इज़ कॉल्ड, कैन बी रिगार्डेड एज अ काइंड ऑफ डिसऑर्डर इज हैपनिंग इनसाइड आर माइंड और विद आर माइंड, ओके? एंड देन स्लो पल्स रेट, पल्स रेट जो है वो भी स्लो हो जाता है, टेंडर एंड डिसइंटेंडेड एब्डोमेन, डिसटेंडेड एब्डोमेन, एब्डोमिनल पेन होता है, ठीक फील नहीं होता है, मतलब नॉट इन अ राइट कंडीशन, नॉट इन अ हेल्दी कंडीशन, ओके? डायरिया जैसा फील होता है और स्टूल्स जो है वो भी बहुत ही लूज मोशंस होते हैं, वाटर स्टूल, वाटर ग्रीन स्टूल्स पास होते हैं, ओके? सो दीज आर एंड इरप्शन ऑफ द रोजी स्पॉट्स और रैशेज ऑन द बॉडी, ऑल ओवर द बॉडी कहीं कहीं पे कुछ रैशेज और स्पॉट्स, रेड स्पॉट्स देखा जाता है. तो दीज आर द रिलेटेड सिम्टम्स, यू नो, अलॉन्ग विद द फीवर एज वेल एज द हेडेक, ओके? Now talking about the prevention, how to prevent it. If one disease we are talking about, then definitely next point of concern for us will be how to get rid from it. What are the preventive measures that we can follow before the occurrence of the disease, and after that, if the disease has occurred, then what, how to control it. एक होता है कि कोई डिजीज़ होने से पहले, अच्छा ये डिजीज़ ऐसे ऐसे होता है, तो जिस कंडीशन में ये होता है, जिसके वजह से ये होता है, उस वजह को ही हम लोग रिड्यूस करने की कोशिश करेंगे, कंट्रोल्ड रहने की कोशिश करेंगे, प्रॉपर हाइजीन मेंटेन करेंगे, तो ये नहीं होगा, चलो, ओके? उसके बाद क्या होता है कि अगर डिजीज़ मान लो हो गया, पता नहीं चला, 10-15 दिन तक पता नहीं चला, लेकिन उसके बाद हाई फीवर हुआ, जैसे जैसा सिम्टम्स टाइफॉइड में होता है वैसा हुआ, और अल्टीमेट टेस्ट के बाद पता चला कि टाइफॉइड हुआ है, अब जानना ये है कि इससे कैसे छुटकारा मिलेगा, राइट? दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स. सो अबाउट द प्रिवेंशन, फर्स्टली प्रॉपर सैनिटेशन, एज आई टोल्ड कि ये प्रॉपर सैनिटेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, पर्सनल हाइजीन मेंटेन करना इंपॉर्टेंट है, एंड डिस्पोजल ऑफ फीकल मैटर, इट कैन प्रिवेंट द इन्फेक्शन. फीकल मैटर्स जो है डेफिनेटली वो बहुत साफ सुथरा रखना होगा, प्रॉपरली सैनिटाइज करना होगा और डिस्पोज कर देना होगा उसको, ओके? नेक्स्ट, टीएबी वैक्सीनेशन प्रोवाइड्स इम्यूनिटी फॉर 3 years. Now, TAB vaccine contains killed typhoid bacilli and paratyphoid organism, that is the Salmonella paratyphi A and B. So, vaccination jo hai, vaccination mein, you know what we basically do, we generally do ki koi bhi disease causing organism ka weak ya killed form ko body mein through injection इम्पुट किया जाता है या इंजेक्ट किया जाता है, जिसके वजह से, जिसके अगेंस्ट में बॉडी एंटीबॉडीज़, जो नेचुरल एंटीबॉडीज़ है उसको तैयार करने के थ्रू, ऐसा वो मतलब अपना एंटीबॉडीज़ को प्रोड्यूस करके बॉडी का जो नॉर्मल और नेचुरल इम्यूनिटी है उसको बिल्ड करना वो शुरू करेगा. सो दैट इज़ अ वे हाउ आवर नेचुरल इम्यूनिटी बिल्ड्स अप एंड इट गेट्स डेवलप्ड इनसाइड आर बॉडी. सो ये टी ए बी वैक्सीन में क्या रहता है, बैसिली का टाइफॉइड जो इसका जो रिस्पॉन्सिबल ऑर्गेनिज्म है उसका किल्ट फॉर्म रहता है, किल्ट किया हुआ एक फॉर्म रहता है, और पैराटाइफॉइड ऑर्गेनिजम्स रहता है जिसका नाम क्या है, सालमोनेला पैराटाइफी ए एंड बी. नाउ टाइफोरल ओरल वैक्सीन, दिस इज ऑल्सो वन वे विच कैन प्रिवेंट टाइफॉइड. Now once I was telling कि prevention के बाद next important is control, मतलब एक बार disease हो गया, prevention is before the occurrence of a disease होने से पहले, and control is what, after the disease, that means the disease has occurred already, okay? There are standard drugs like chloromycetine which can cure typhoid. So this is the medicine, clearly this is the medicine. Vaccine हम लोग कब लेते हैं, कोई disease होने से पहले लेते हैं,
पोलियो हर एक बच्चे को दिया जाता है। इसके इसका इसके लिए नेसेसरी नहीं है कि जब उसको पोलियो डिजीज हो जाए, वेन ही और शी दैट चाइल्ड इज अ विक्टिम ऑफ द पोलियो डिजीज, देन इट विल बी वैक्सीनेशन विल बी प्रोवाइडेड टू हिम और हर। हम लोग पहले से देते हैं, राइट। लेकिन जो कंट्रोल होता है, कंट्रोल करने के लिए जो ड्रग्स हम लोग प्रोवाइड करते हैं वो आफ्टर द ऑकरेंस ऑफ द डिजीज हम लोग प्रोवाइड करते हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट नेक्स्ट डिजीज इज द आफ्टर टाइफाइड वी आर मूविंग ऑन टू द डायरिया। डायरियल डिजीज फॉर्म अ ग्रुप ऑफ इंटेस्टिनल इन्फेक्शन। ये भी एक इंटेस्टिन ये एक इंटेस्टाइन का एक बहुत ही डेंजरस इन्फेक्शन है कि इसके बाद आप लोग देखो कि डायरिया जिसको भी होता है वो फूड पॉइजनिंग से जनरली होता है, और इससे बहुत ज़्यादा कंडीशन जो है बॉडी का बहुत वीक हो जाता है, बहुत ही सॉगी एक कंडीशन क्रिएट हो जाता है, अच्छा नहीं लगता है बिल्कुल। ओके, कुछ मतलब एपेटाइट जो है वो भी कम हो जाता है, मतलब आपको भूख नहीं लगेगा, और हमेशा जो है वो जो स्टूल पास होगा उसमें भी आपको दिक्कतें आएंगी। सो लाइक दिस दिस द डिजीज इज अबाउट। द मेन सिम्टम ऑफ ऑल सच इन्फेक्शन इज डायरिया। डायरिया इज एबनॉर्मली फ्रीक्वेंट डिस्चार्ज ऑफ सेमी सॉलिड और फ्लूइड फीसेस। आपका लूज मोशन जो है वो कंटिन्यूअस, अगर लूज मोशन आपको होगा तो डेफिनेटली विल नॉट फील लाइक बींग हेल्दी एंड ऑल, एंड आपका जो मेंटल कंडीशन है वो भी बहुत ही आप चिड़चिड़ा हो जाओगे कि आपको कोई भी काम करने पे इंटरेस्ट नहीं आएगा, आपका तबीयत आपका साथ नहीं दे रहा है, तो डेफिनेटली विल नॉट फील गुड, यू कैन नॉट फील गुड। सो दिस इज़ अ वेरी यू नो वेरी इरिटेटिंग काइंड ऑफ डिजीज़ आई कैन से यू। ओके, नाउ अपार्ट फ्रॉम द डिस्चार्ज ऑफ सेमी सॉलिड फीसेस, अदर सिम्टम्स ऑफ दिस डिजीज आर डिक्रीज एपिटाइट। जब मैं कह रही थी कि आपका भूख नहीं, आपका भूख जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, नोसिया, वॉमिटिंग काइंड ऑफ टेंडेंसी, एंड देन एक गर्गलिंग नॉइज आएगा प्रोड्यूस बाई द मूवमेंट ऑफ गैस इन द एलिमेंट्री कैनल। जो आपका पेट में कभी कभी आवाज़ निकलती है ना, जैसे वो गर्गलिंग साउंड जो है वो निकलेगा, एक वैसा नॉइज, एंड बहुत तरह तरह बहुत जगह जगह पे आपका एब्डोमेन की जगह जगह पे आपको क्रैम्स होने लगेंगे, बहुत ही अजीब तरह से जो दर्द है, जो पेन है, दैट यू विल फील ड्यूरिंग दिस टाइम। देर मे बी ब्लड एंड म्यूकस इन द स्टूल्स। परसिस्टेंट वॉमिटिंग एंड लूज स्टूल्स कॉज डिहाइड्रेशन एंड शॉक। नाउ ब्लड प्रेशर मे फॉल, पल्स रेट मे बी इंक्रीज्ड, एंड टेम्परेचर ऑल्सो राइजेज। Now, diarrhea is one of the major causes of infant mortality in India. ये एक मैंने कहा कि एक in this way it is dangerous कि ये देखो infant mortality का एक बहुत ही major cause है. So definitely this is a very unusual type of disease. It's an usual type of disease, but very very much unwanted. कि everyone will be very irritated and everyone those who will be suffering from it will want, will wish to get rid from it as early as possible. This is a very irritating kind of disease. If you are suffering from this disease, you can never focus on anything, any work which you want to do, you are intended to do. Okay. Now it spreads through the infection through contaminated food, water, drinks, hands, clothes, bed sheets, and even utensils. जो बर्तन हम लोग use करते हैं उससे भी ये फैल सकता है. The causative agents of diarrhea are mainly the bacteria such as the E. coli, Clostridium. ये सब इसका diseases है. Salmonella. These are the causative bacterial agents. Along with that, the protozoans means Entamoeba, Histolytica, Balanitidium coli, some viruses like rotavirus, enterovirus, adenovirus. These are the factors, and also the nematodes like Ascaris. Looks like somewhat this Ascaris. Okay, this is the one more important causative agent. Now, what are the symptoms? As I told, frequently loose motion, vomiting, and definitely it will lead to dehydration as well. So, dehydration makes the patient dangerously ill and very weak in a very short time. Most of the infant deaths due to diarrhea can be prevented by making sure that dehydration does not take place
थ्रू स्टूल्स एंड वॉमिटिंग. ओके नेक्स्ट, इन केसेस ऑफ डिहाइड्रेशन द पेशेंट बिकम्स इरिटेबल, आईज अपियर संकन, नोज इज पिंच्ड एंड द टंग एंड द इनर साइड ऑफ द चिक्स अपियर वेरी ड्राई. मुंह के अंदर बहुत ड्राई हो जाता है हम लोग का, देखना कभी कभी गला बहुत ज़्यादा सूखता है, देन टंग जो है अपना टंग भी बहुत ड्राई हो जाता है. तो ड्यूरिंग दिस डिजीज दीज आर द सिम्टम्स, सडन वेट लॉस हो जाता है, पल्स रेट बहुत वीक हो जाता है, डीप ब्रीदिंग हो जाता है, फीवरिश फील होता है, मतलब सारा अनयूजुअल कंडीशंस वुड अपियर ड्यूरिंग दिस टाइम. ओके नाउ हाउ टू प्रिवेंट इट, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स शुड बी प्रॉपरली वॉश्ड, मीन्स एवरी टाइप ऑफ कॉन्टामिनेशन मस्ट बी अवॉइडेड, मस्ट बी प्रिवेंटेड एज मच एज पॉसिबल, राइट. प्रॉपर पर्सनल हाइजीन इज वेरी इंपॉर्टेंट, सो हैंड्स शुड बी वॉश्ड विद द सोप एंड वॉटर, और इफ इट्स नॉट पॉसिबल इफ यू आर इन सच अ प्लेस राइट नाउ देन यू हैव टू यूज सैनिटाइजर, राइट. देन कम्युनिटी हाइजीन इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, ऐसा फूड अनसेफ फूड आपको नहीं खाना चाहिए. सो ये सारी चीज़ें जिससे कि कॉन्टामिनेशन से अपने आप को बचाए रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है टू गेट रिड फ्रॉम दिस डिजीज. नाउ रिगार्डिंग द कंट्रोल, कंप्लीट बेड रेस्ट इज द बेस्ट मेडिसिन, इज द बेस्ट वे टू गेट रिड ऑफ इट. इट कैन एन्श्योर दैट आपका इलनेस जो है वो बहुत ज़्यादा कंट्रोल में आ जाएगा, दैट इज ऑल्सो इन अ फास्टर रेट. For treating diarrhea, antimicrobial drugs and anti-diarrhea agents should be used. If there is frequently vomiting, this event is happening, then liberal amount of fluids loaded with electrolytes should be provided orally. ये बहुत ज़्यादा vomiting से बहुत ज़्यादा weak feel होता है, इसीलिए fluid के साथ साथ जो electrolyte इलेक्ट्रोलाइट वाटर हम लोग कहते हैं, इलेक्ट्रोलाइट मिक्स करके उसको पिलाना चाहिए तो वो अच्छा फील होता है. एंड पल्प ऑफ बॉयल्ड अनराइप बनाना अलॉन्ग विद द रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ सॉल्ट, टर्मरिक पाउडर मतलब हल्दी एंड द लाइम मीन्स द लाइम वाटर, दैट लाइम वाटर और द लाइम इज वेरी मच हेल्पफुल टू कंट्रोल डायरिया. देन हाफ कप इसोबगुल, इसोबगुल सीड जो है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है. देन डाइल्यूट soups and dals, rice water, buttermilk can also be given so that it can get rid of it. Okay, and meanwhile definitely iske sath sath properly checkup karwana bahut zaruri hai, proper doctor ke paas jaake, kyunki ek proper diagnosis is very important. Okay, next, in food infection, and we see that food is only transferring the bacteria into the body. So here is the one difference between food infection and food poisoning. So food infection क्या है, food merely transfer, food सिर्फ bacteria को transfer करता है body में. और during food infection क्या होता है, bacteria grows in the food and release toxin. This is the basic difference between food infection as well as food poisoning. When such a food is taken, means poison food or infected food is consumed or taken, the toxins are absorbed into the blood from the digestive tract. And they start to affect the body very quickly, causing the gastrointestinal trouble and also other effects. Now the last disease, that is a peptic ulcer. These are painful bleeding areas within stomach and the duodenum. Duodenum is a part of small intestine, right? Starting part of small intestine. So they were once considered to be caused by increased gastric acidity due to the stress and the lifestyle of the afflicted person. जिनका lifestyle बहुत ज़्यादा stable नहीं है उनके लिए क्या होता है, ये gastric acidity के वजह से ये peptic ulcer जो है, your disease is being caused. However, Robin Warren जो कि एक Perth-based Australian pathologist थे, उन्होंने in the year of 1984 में ऑब्जर्व किया था दैट द एरियाज ऑफ पेप्टिक अल्सर्स कंटेन मेनी स्मॉल कर्व्ड ग्राम नेगेटिव बैक्टीरियम एंड नेम्ड एज हेलिकोबैक्टर पाइलोरी. हेलिकोबैक्टर पाइलोरी इज द बैक्टीरिया एंड इट्स अ ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया विच ही सॉ, मीन्स हु सॉ दिस रॉबिन वॉरेन,
इन द ईयर ऑफ 1984 ही सॉ दिस. ओके देन बैरी मार्शल इन द ईयर ऑफ 1951 मीन्स बिफोर दैट अ यंग क्लिनिकल फेलो ऑफ वॉरन उन्हीं का सक्सीडेड इन कल्चरिंग द बैक्टीरिया इन द जस्ट आफ्टर वन ईयर मीन्स 1984 और 1985. सो टुगेदरली मार्शल एंड वॉरन फाउंड दैट एमोक्सिलिन इट इज़ एन एंटीबायोटिक विच इज़ इफेक्टिव टू किल द बैक्टीरिया कुड ऑल्सो बी वेरी वेरी यूजफुल टू क्योर द पेप्टिक अल्सर. ओके एमोक्सिसिलिन दिस इज द नेम ऑफ द एंटीबायोटिक. द फाइंडिंग दिस फाइंडिंग हेल्प इन द चेंजिंग वंस पेनफुल क्रॉनिक एंड डिजेबलिंग कंडीशन इन अ शॉर्ट ड्यूरेशन. For this breakthrough, Marshall and Warren were awarded with the Nobel Prize for Physiology and Medicine in the year 2005. Now, as the chapter is completed, we are moving to the multiple choice questions or the MCQ part, which is our first question answer session is being started. See, hair lip is a which type of disease? Hair lip is a congenital disease. Next, SARS and swine flu are caused by what? Virus or bacterium, protozoa, helminth, what? It's these, both of these two are the virus. Acne are caused by staphylococcus. A disease transmitted through sexual contact is which one? All of the above. See, HIV means AIDS, gonorrhea, syphilis, all these three are the STDs. These are called what? STDs, sexually transmitted diseases. So answer will be all of the above. Kalazar or black fever is caused by protozoa. None other than protozoa, not by any other microorganisms. Next, Ascaris is spread through contaminated food and water. A communicable disease is caused by what? Communicable disease is caused by pathogen. Definitely pathogen is the agent. Now which one is an acute disease? Diabetes, tuberculosis and hypertension. And last one is a typhoid. Which one is acute disease? Others are not acute. They are under chronic disease. So typhoid is the correct answer under the acute disease. Clean drinking water is related to what? Economic status will be higher, social status will be stable, or personal hygiene will be maintained? No. This cleaning drinking water is the public hygiene which all of us should maintain, right? Next, health deals with what? Social well-being, physical fitness, mental fitness, or what? Health. Proper health means we have to be physically healthy, mentally fit and socially active. So all these factors and mental illness also, which we have to keep distance from mental illness too. So all these factors are related, are actually togetherly can be considered within health. All these conditions are equally important. So the answer will be all of the above. So I think this is the class where we have completed the chapter 2, and along with that we have discussed some MCQ questions also. In the next class I will bring some more questions. These were only the MCQs. Apart from the MCQs, we have lots and lots of questions to discuss. So the last class of this chapter, health and disease, will be based on two different type of question, and this question along with the answers I will be discussing. So till then, take care and thank you.